स्नो स्टॉर्म, हैवी स्नोफॉल। गाड़ी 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 गाड़ी। ज़बरदस्त नज़ारा। ये वायर्स अभी बर्फ़ से भरी नहीं है, ये मोटी मोटी वायर्स बन जाएगी, इतनी मोटी, जब इस पर बर्फ़ स्टे करेगी। बॉल्स पे तो स्नो नज़र आना शुरू हो गई है। गाड़ियाँ स्नो चेन के बगैर नहीं चल रही। स्नो चेन के बगैर यहाँ आना बेवकूफ़ी है।